अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, खैरियत से? आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा लाल शरबत। लाल शरबत बेसिकली हर्बल प्रोडक्ट है और करशी कंपनी की है। ठीक है, आपको जब भी सीने का मसला हो, बलगम हो, खांसी हो, आप ले सकते हैं। लाल शरबत जो सा है मुखरज बलगम सीने के अमराज के लिए यूज़ कराया जाता है। जिन पेशेंट का सीना बंद हो, सीने में बलगम फंसी हो या सांस लेने में तकलीफ़ हो रही हो, खांसी हो, नज़ला हो, ज़ुकाम हो, इन सब अलामात में आप लाल शरबत जो सा है इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल ये है कि आपने सुबह शाम 2-2 चम्मच लेने खाने के बाद, तो इंशाल्लाह आपका जो भी मसला है वो इससे सब ठीक हो जाएगा और आपको इसका बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा इंशाल्लाह।